वृत्ति प्रभाकर रुद्ती प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर एक सौ और एक सौ पेज के ऊपर नीचे से चौथी पंक्ति है अंतिम अंतिम में आया है क्या स्तंभ में पिशाच का भेद प्रत्यक्ष है पंक्ति तो बात यह चल रही है कि एक सिद्धांत के अनुसार अभाव का प्रत्यक्ष इंद्रियों से होता है और उनके लिए उस प्रत्यक्ष के लिए सहकारी कारण है अनुपलम्ब क्या okay. अनुपलम्ब और वो अनुपल्ब कैसे चाहिए योग्य अनुपलम्ब प्रतियोगी का अनुपलम्ब प्रतियोगी का अब का स्वरूप क्या इसका विचार चलता है तब तो दो प्रकार से विचार किया था पीछे और सबसे पहले तो सभी अभाव का प्रत्यक्ष होने के लिए किसी एक प्रकार का योग्य नहीं चलता है इस बात को बताया फिर अन्य भाव के लिए अलग प्रकार का योग्य अत्यंत भाव का प्रत्यक्ष होने के लिए अलग प्रकार का योग्युपलंब कहने का प्रयास किया वह भी बात नहीं हो पाई अर्थात सप्तमी समास, समास करके योग्युपलंब का स्वरूप सिद्ध नहीं हो पाया बराबर फिर उसके बाद कहा कि कर्मधारे समास है। उसका विग्रह बताया था योग्यश्चा सौ अनुपलंब हम योग्य अनुपलम्ब योग्य चाहिए योग्य में अनुपलंब नहीं चाहिए योग्य का अनुपलंब ये भी नहीं चाहिए बराबर फिर अनुपलंब कैसा चाहिए योग्य अनुपलंब चाहिए फिर कहा का, का अनुपलंब योग्य है कहा का नहीं है कैसा समझे तब तो बात बताई थी क्या जहां प्रतियोगी नहीं अभाव है किंतु प्रतियोगी का आरोप करने से यदि उपलम्ब हो सकता है तब वहां का अनुपलम्ब योग्य है और उस योग्यानुपलम्ब के साथ इंद्रिय के द्वारा योग्यानुपलम्ब सहकारी हुआ तो उस सर, उसको लेकर सहायक लेकर के इंद्रिय के द्वारा अभाव का क्या होता है प्रत्यक्ष होता है और जहां पर प्रतियोगी का आरोप करने पर भी प्रतियोगी के उपलम्ब का आरोप नहीं हो सकता है वहाँ का अनुपलम्ब अयोग्य अनुपल्ब है बराबर जैसे सामने भूतल पर घट नहीं है दिन है दिन में है प्रकाश है और फिर वहाँ प्रतियोगी जो घट उसकी उपलम्ब उसका ज्ञान नहीं है इसका मतलब उसका अभाव है किंतु वह अनुपलम्ब योग्य है क्या योग्य है एक ऐसा समझे तब न्यूजो नियम बताया वही क्या यदि यहां पर घट होता तो उसका उपलब्ध होता इस प्रकार प्रतियोगी का आरोप करने पर उसके उपलब्ध का क्या होता है आरोप तो वहां का अनुपलम्ब योग्य है वो योग्य अनुपलम्ब सहकारी कारण है तो उसके उसके निमित्त से इंद्रियों के द्वारा अभाव का क्या होता है प्रत्यक्ष होता है ये बात थी। बात लगी नि? अच्छा वही घट नहीं है लेकिन अंधकार है वहां पर अभाव का प्रत्यक्ष नहीं होगा क्यों योग्युपलंब नहीं है क्योंकि उस अंधकार में प्रतियोगी कारो करने पर भी उस प्रतियोगी के उपलंब का आरोप नहीं हो सकता बराबर जैसे अंधकार में घट होता तो उसका उपलब्ध होता ऐसा कह सकते हैं क्या नहीं कह सकते क्योंकि तो अंधकार में घट होने पर भी उसका उपलब्ध नहीं होता है इसलिए वहां का जो उपलब्ध है उसके माध्यम से उस उपलम्ब का अभाव वो भी अनुपलम्ब वो कैसा यहां पर अयोग्य है इस बात को बताया था ठीक है? फिर कई बार दिक्कत नहीं आई इस बात को हटा के दिखाया अब रह गई हो सकता है स्तंभ में पिशाच का अत्यंत अभाव बराबर इसका प्रत्यक्ष होता है या नहीं होता है इसका विचार किसका स्तंभ में जो पिशाच का और एक है स्तंभ में पिशाच का अन्योन्या भाव बराबर है कि नहीं उन दोनों का प्रत्यक्ष होता है कि नहीं होता है तब तो उसका विचार कर रहे अभी स्तंभ में पिशाच का भेद प्रत्यक्ष है भेद मतलब काहे थे कैसे यदि तादात्म्य न पिशाच स्तंभेश्या ठीक है ना यदि तादात्म्य संबंध से पिशाच स्तंभ से यदि स्तंभ पर होता तादात्म्य संबंध से तब उसका उपलब्ध होता ज्ञान होता बोलेंगे तो कैसे इसलिए कि स्तंभ में तादात्म्य संबंध से जो जो है उसका उपलब्ध होता है स्तंभ में तादात्म्य संबंध से कौन है स्वयं स्तंभ यह और कोई नहीं तो स्तंभ में तादात्म्य संबंध से स्तंभ है अतः उस स्तंभ का क्या होता है उपलंब होता है ध्यान होता है उसी प्रकार उस स्तंभ में यदि पिशाच का तादात्म्य होता तो उसका भी स्तंभ की तरह उपलब्ध होता उपलम्ब नहीं होना है अतः स्तंभ में जो तो पिशाच का अभाव उसका क्या होता है अंतिम पा देखिए कहा गया हाँ स्तंभ में पिशाच का भेद प्रत्यक्ष है कहे थे घटा रहे उसको यदि तारात्मेन पिशाच स्तंभे तदा उपलब्धेत बराबर यदि तारात्म्य संबंध से पिशाच स्तंभे सिशाच स्तंभ पर होता तो तदा उपलब्धेत तब उसका उपलब्ध होता ध्यान होता इस रीति से स्तंभ वृत्ति तादात्म्य संबंध से बराबर स्तंभ में रहने वाला तादात्म्य संबंध से पिशाच के आरोप थे पिशाच का क्या किया आरोप तादात्म्य संबंध से आरोप किया तादात्म्य संबंध से पिशाच के आरोप थे पिशाच के उपलम्ब का आरोप नियम से हो गए के उपलम्ब का क्या होता है आरोप होता है कहे थे तादात्म्य संबंध से स्तंभ है स्तंभ में तादात में संबंध से कौन है स्तंभ है। ताका नियम से उपलम्ब हो हुए किंतु उसका नियम से नियमत क्या होता है उपलम्ब होता है ज्ञान होता है तैसे पिशाच भी तादात में संबंध से स्तंभ में होवे, सो है कि नहीं तैसे उसी प्रकार पिशाच भी क्या तादात में संबंध से स्तंभ में होता तो स्तंभ की तरह उसका भी उपलम्ब होता ब्रह्म नहीं हो रहा है अतः उसका फिर तादात के संबंध से वहां पर अभाव है अर्थात भेद भेद है कि नहीं हाँ तादात के संबंध से वस्तु न रहना इसी का नाम है क्या भेद अर्थात अन्य तो ऐसे पिशाच भी तादात के संबंध से स्तंभ में हो सो स्तंभ की ना ताका भी नियम थे उपलम्ब हो गए स्तंभ तो की तरह उसका भी नियम क्या होगा उपलम्ब होगा उपलम्ब के अभाव थे बराबर है कि नहीं उपलम्ब का क्या है अभाव अभाव थे स्तंभ में तादात में संबंध से पिशाच नहीं या ते पिशाच का स्तंभ में क्या है तादात में संबंध अवचिन्न तादात में संबंध से क्या है और तादात में संबंध अवचिन्न जो अभाव होता है उसी का नाम होता है क्या अन्य जैसे घट व भूतल पर घट संयुक्त संबंध से भले हो तादात्म्य के संबंध से है क्या नहीं नहीं। भूतल पर तादात्म्य के संबंध से केवल घट घट भूतल पर हां भूतल पर तादात्म्य के संबंध से केवल भूतल ही है और कोई नहीं है घट नहीं है अर्थात तादात्म्य के संबंध से घट का भूतल पर क्या है अभाव अर्थात वो अनन्य भाव ठीक याते पिशाच का स्तंभ में तादात्म्य संबंध आवचिन्न भाव है तादात्म्य संबंध आवचिन्न भाव को ही अनन्य भाव ई विला तादात्म संबंधाव चिन्ह जो अभाव उसका ही नाम है क्या अनन्यता अनन्यता कायेय और स्तंभ में संयोग संबंधाव चिन्ह पिशाच अत्यंत अभाव तथा समन्वय संबंधाव चिन्ह पिशाच अत्यंत अभाव प्रत्यक्ष नहीं है अनन्यता तो प्रत्यक्ष है किंतु अत्यंत अभाव प्रत्यक्ष नहीं है कहा स्तंभ संयोग संबंध से भी प्रत्यक्ष नहीं है और संब्ण। समवाय संबंध से भी प्रत्यक्ष नहीं है क्यों वहां पर योग्यानुपलम्ब नहीं है वो कैसे बता रहे हैं और स्तंभ में संयोग संबंध अवच्छिन्न मिल गया है ना स्तंभ में संयोग संबंध अवच्छिन्न पिशाच अत्यंत अभाव तथा समवाय संबंध अवच्छिन्न पिशाच अत्यंत अभाव प्रत्यक्ष नहीं स्तंभे यदि संयोगे न समवाएन विशाच सदा तर स्तंभ सप्तमी स्तंभ में यदि संयोग संबंध से पिशाच होता तो उसका उपलब्ध होता आरोप कर सकते हैं संयोग संबंध से पिशाच का आरोप करने के बाद पिशाच्य के उपलंभ का आरोप होता है क्या hmm. नहीं होता है क्योंकि स्तंभ में जो भी कोई चीज संयोग संबंध रहती है उपलम्ब उसका उपलब्ध होता ही है ऐसा कोई नियम नहीं है परमाणु बैठा है स्तंभ पर संयोग संबंध से कहा उपलब्ध होता है उसका नहीं होता है ना तो आरोप नहीं कर पा रहे अतः योग ज्ञान उपलब्ध नहीं है यदि आरोप कर पाते प्रतियोगी तो है नहीं है किंतु वह अनुपलम्ब योग्य है कयोग्य है वो कैसे तो प्रतियोगी के आधार को लेकर बोली बात समझ में आई देखो भाई जी दिक्कत हो रही क्या योग्य सिद्ध करने के लिए पहले उपलब्ध को देखना पड़ रहा है नहीं आरोप करने पर उपलम्ब का आरोप हो सकता है बराबर किंतु प्रतियोगी का उपलब्ध नहीं हो रहा है अर्थात क्या है फिर अनुपलम्ब तभी वो अनुपल्ब क्या है योग्य स्तंभे यदि संयोगे न पिशाच समय पिशाच समय संबंध से पिशाच होता तदा तस्य उपलब्ध से तब उसका उपलब्ध भी होता इस स्थिति से संयोग संबंध से अथवा समवाय संबंध थे पिशाच का स्तंभ में आरोप करें बराबर संयोग संबंध से क्यों समवाय संबंध से संयोग संबंधते अथवा समवाय संबंध ते पिशाच का स्तंभ में आरोप करें पिशाच का उपलम्ब तो का आरोप होवे नहीं किंतु पिशाच उपलबंध का क्या नहीं होता है आरोप होवे नहीं थे उदाहरण दे रहे घटा रहे काहे थे। स्मशान के वृक्षा में स्मशान के वृक्ष में है कौन पिशाच्य। पिशाच्य। वा उसको होता है क्या संयोग संबंध से नहीं होता है इसका मतलब जहां संयोग संबंध से वो रहता है वहां उसका उसके उपलबंध कारोप हो नहीं ठीक है तो उपलबंध कारोप नहीं हो पा रहा है इसका मतलब वहां का अनुपल्ब फिर योग्य स्मशान की संयोग संबंध से पिशाच रहे हैं और अपने अवयन में अपने अवय मतलब पिशाच के अवयव क्योंकि पिशाच के अवयव में ही पिशाच रहेगा किस संबंध से समवाय संबंध से कोई भी वस्तु अपने अवय में किस संबंध से रहती है समवाय संबंध से रहती है ठीक है और अपने अवय में समवाय सम्द संबंध संबंध से पिशाचर रहे तब भी पिशाच का उपलब्ध होवे जहा समय संबंध से पिशाच रहता है वहां भी उसका उपलब्ध होता नहीं है और जहा संयोग संबंध से पिशाचर रहता है वह भी उसका उपलब्ध होता नहीं, नहीं है अथवा संयोग संबंध से पिशाच का आरोप करने के बाद उसके या समय संबंध से आरोप करने के बाद उसके उपलम्ब का आरोप होता नहीं, नहीं है वही भी पिशाच कर उपलम्ब हो और जो स्तंभ में संयोग संबंध से है अथवा समवाय संबंध से होवे तीन सर्व का उपलब्ध हो तो भी वा क्या भी। संयोग संबंध थे वाय संबंध थे विषाच के आरोप थे विषाच के का आरोप हो बात समझ में देखो भाई संयोग संबंध से पिशाच में जो जो रहता है या समवाय संबंध से स्तंभ में जो जो रहता है क्या आपको परिवार स्तंभ में संयोग संबंध से जो जो रहता है कि समवा संबंध से जो जो रहता है उनका उपलब्ध होता ही है ऐसा कोई नियम नहीं।, नहीं है परमाणु दोनों बैठा है स्तंभ पर संयोग संबंध से उपलब्ध होता है क्या नहीं।, नहीं होता है हो सकता है हो भी पिछाच का पर स्तंभ में बराबर है कि उसके उपलब्ध का आरोप नहीं कर पा रहे दो जो तो संँदधसे, संँदधसे, और जो स्तंभ में संयोग संबंध से अथवा समवाय संबंध हो गए तीन सर्व का उपलब्ध होवे तो स्तंभ में संयोग के आरोप थे ही संयोग है में संयोग है स्तंभ में ही ध्वनुकादिकन का संयोग है और वायु का संयोग है स्तंभ के साथ बराबर या ते वायु संबंध से स्तंभ वृत्ति है, में रहते है। तो दियों। दियों। दियों भी रहता है वायु भी अप्रत्यक्ष गुण रहे हैं समवाय संबंध से गुरुत्व रहता है कहा स्तंभ में उसका उपलब्ध होता है क्या नहीं होता है अर्थात समवाय अर्थात स्तंभ में जो जो संबंध से अथवा समय संबंध से रहता है उसका लंब होता ही है ऐसी कोई जरूरत नहीं।, नहीं है बराबर हाँ। और समय संबंधी अप्रत्यक्ष गुण रहे हैं तीन का स्तंभ में उपलम्ब होवे नहीं या ते स्तंभ में संयोग संबंध थे व समय संबंध थे विशाच्य के आरोप थे ताकि उपलम्ब का आरोप होवे नहीं, नहीं। स्तंभ में संयोग संबंध से पिशाच का आरोप करेंगे अथवा समवाय संबंध से पिशाच का क्या करेंगे आरोप कैसा आरोप यदि यहाँ पर क्या संयोग संबंध से पिशाच होता उसका उपलम्ब होता यदि यहाँ पर समवाय संबंध से पिशाच होता तो उसका उपलम्ब होता है नहीं तो स्तंभ पिशाच का आरोप करने पर उसके उपलम्ब का आरोप हो रहा है क्या नहीं हो रहा है अतः अनुपलम्ब योग्य नहीं है फिर या तो स्तंभ में संयोग संबंधते वा व समवाय संबंध थे विषाच्य के आरोप थे ताकि उपलम्ब का नहीं या स्तंभ में संयोग संबंधाव आवचिन्न पिशाच अत्यंत अभाव बराबर और समवाय संबंधाव आवचिन्न पिशाच अत्यंत अभाव कैसा है अप्रत्यक्ष है और, और पिशाच का अन्य अभाव स्तंभ में तो प्रत्यक्ष है आगे यद्यपि जहां तादात संबंध से पिशाच होवे पिशाच का नियम क्यों उपलम्ब होवे नहीं अब देखो भाई पिशाच तादात संबंध से कहा है स्वयं ही है, उसका उपलब्ध होता है क्या तो यदि तादात्म्य संबंध से पिशाच होता तो उसका उपलब्ध होता या आरोप कैसा कर पाते फिर आप बराबर पिशाच तादात संबंध से अपना आपने महंगे नहीं तो तादात तादात्म्य संबंध से भी शायद चर जा रहता है उसका उपलब्ध का होता है क्या नहीं, नहीं हो रहा है स्तंभ में कैसा आरोप किया आरोप लंब का आरोप हो गया आरोप लंब योग्य मानकर अन्य भाव का प्रत्यक्ष कर लिया आपने ये शंका समझ में आई पूर्व पक्ष की पंक्ति देखिए पुनः यद्यपि जहां तादात में संबंध से पिशाच्य हो गए बराबर तापिशाच्य का नियम के उपलब्ध हो नहीं कहे थे कैसी भाई तादात्म्य संबंध से पिशाच्य में पिशाच्य है स्वयं ही स्वयं किस में कैसा है तादात्म्य संबंध से तादात्म्य संबंध से पिशाच्य में पिशाच्य है अवलंब हो गए या तादात्म्य संबंध से पिशाच्य के आरोप थे भी तादात्म्य संबंध से पिशाच्य का आरोप करने पर भी नियम थे पिशाच्य का आरोप संभवे, है नियम से पिशाच्य के उपलम्ब का आरोप हो सकता है क्या नहीं आरोप संभव नहीं अत्यंत अभाव की रीति अन्य भाव में यद्यपि से लेकर उत्तर दे रहे होने पर भी उत्तर देते हैं अन्य प्रकार से भेद बराबर अन्य भाव और अत्यंत भाव का अन्य प्रकार से क्या है भेद है कैसे तो अन्य भाव हाँ तालात्म्य संबंध से पिछाचक आरोप करने पर उपलब्ध नहीं हो पाया ना तादात में संबंध से उपलब्ध होता है क्या नहीं तो भी थोड़ा भेद है कहा किसका स्तंभ में जो आरोप कर रहे उसका और तादात संबंध से पिशाच्य स्वयं में उसका उस आरोप का थोड़ा सा है। क्या है क्या वेद है आप आरोप स्तंभ में जो जो तादात्म्य संबंध से उसका तो उपलब्ध हो रहा है भले पिशाच्य में तादात्म्य में संबंध से जो है उसका उपलब्ध नहीं, नहीं हो रहा है किंतु उस आरोप से यह आरोप अलग है कैसा कि स्तंभ में जो जो तादात्म्य संबंध से है बराबर उसका तो उपलब्ध है जैसे स्तंभ में तादात्म्य संबंध से कौन है स्तंभा में। स्तंभा में। उसका उपलब्ध होता है ध्यान हो रहा है उसी प्रकार स्तंभ में तादात्म्य संबंध से पिशाच्य होता तो उस स्तंभ की तरह पिशाच का भी उपलब्ध आरोप हो पा रहा है किंतु उपलब्ध नहीं हो रहा है उपलब्ध नहीं हो रहा है तो उपलब्ध का अभाव है अर्थात अनुपलम्ब है और अनुपलम्ब होने के कारण अभाव का प्रत्यक्ष बात समझ में आई तथा अन्य प्रकार से भेद है कैसे स्तंभ में जो तादात्म्य संबंध से होवे ताका नियम के उपलब्ध होवे बराबर है स्तंभ में तादात में संबंध से जो जो है उसका क्या होता है ऊपर तो तापी अन्य प्रकार से भेद है स्तंभ में जो तादात में संबंध से होवे ताका नियम के उपलब्ध होवे है लग गया स्तंभ में तादात्म्य संबंध से कौन है स्तंभ है अन्य नहीं दूसरा कोई पदार्थ नहीं है और स्तंभ का नियम क्यों उपलब्ध होवे प्रत्यक्ष दिखता है कौन जो और कोई पदार्थ स्तंभ में तादात्म्य के संबंध से रहे तो स्तंभ की नायिका का भी उपलब्ध चाहिए बराबर है कि नहीं जो यदि और कोई पदार्थ जैसे स्तंभ में तादात संबंध स्तंभ है उसी प्रकार यदि और दूसरा कोई पदार्थ वगैरह तादात के संबंध से रहता कहा स्तंभ में तो स्तंभ की तरह उसका भी उपलब्ध होना चाहिए होता तो नहीं है उपलब्ध नहीं है मतलब अनुपलम्ब है और अनुपलम्ब है मतलब वो योग्य अनुपलम्ब है अतः वहा अन्य भाव का प्रत्यक्ष हो जाता जो और कोई पदार्थ स्तंभ में तादात में संबंध से रहे तो स्तंभ की नाई ताका भी, भी संबंध से स्तंभ में आरोप थे या ते इसलिए के संबंध से स्तंभ में का आरोप करने पर बराबर है का क्या किया आरोप तादात संबंध से स्तंभ में पिशाच्य के आरोप थे ताके उपलम्ब का नियम क्या आरोप कैसे यदि तादात्मेन पिशाच स्तंभ सदा तस् स्तंभ से आगे क्या है एव, एव नहीं चाहिए इव चाहिए इव करने के लिए क्या करना पड़ेगा तस... आ? क्या करेंगे वह बदल एक मात्रा हाँ सेवर दो मात्रा है ना तो ये कई मात्रा चाहिए तो पदच्छेद होगा इव नहीं तो होगा एव एव नहीं चाहिए इव चाहिए पुनः पड़ता हूँ यदि तादात्म्य पिशाच स्तंभ यदि तादात्म्य संबंध से पिशाच स्तंभ होता तदा तस्य स्तंभ से जैसा स्तंभ का उपलब्ध होता है उसकी प्रकार उस प्रकार उसका भी पिशाच का भी क्या होता है इस रीति से स्तंभ में तादात्म्य से पिशाच के आरोप थे पिशाच उपलब्ध का आरोप हो बराबर स्तंभ में तादात्म्य संबंध से पिशाच्य आरोप करने से पिशाच उपलब्ध का क्या होता है याते स्तंभ में भेद प्रत्यक्ष हो गए बराबर इसी स्तंभ में वत का भेद अप्रत्यक्ष है। पिशाच का भेद तो प्रत्यक्ष है पिशाच पिशाच्य का भेद प्रत्यक्ष नहीं है पिशाच्य मतलब पिशाच्य वाले का भेद बराबर जैसा उदाहरण स्मशान का वृक्ष है

पिशाच केवल स्मशान के वृक्ष में ही है स्तंभ में नहीं तब तो पिशाच भेद का प्रत्यक्ष होता है हो सकता है स्तंभ ही पिशाच वाला हो और पिशाच वाला रहेगा तो अपना अपने भी भेद रहता नहीं अतः भेद प्रत्यक्ष नहीं हो पा रहा है ठीक इसी स्तंभ में पिशाचवत का भेद अप्रत्यक्ष कैसे घटा रहे यदि तादात्म्य स्तंभ पिशाचवत यदि

पिशाच के भेद की नहीं प्रत्यक्ष नहीं जैसा पिशाच का भेद स्तंभ में प्रत्यक्ष है उस प्रकार पिशाच वत का भेद प्रत्यक्ष इस प्रकार से बुद्धिमान अनुभव से देखी ले ले इस प्रकार बुद्धिमान व्यक्ति ने क्या करना चाहिए अपने अनुभव से ये बात बातों का विचार करना चाहिए अनुभव से देखिए प्रतियोगी के उपलम्ब का अनुभव जहां स्वभाव प्रत्यक्ष हो नियम प्रतियोगी के उपलम्ब कारो हो सकता है बराबर किंतु उपलब्ध नहीं हो रहा है इसका मतलब उपलब्ध का अभाव अनुपल्ब है अनुपल है अतः तो उस अनुपलब को लेकर अभाव का क्या होता है तो प्रतियोगी के उपलम्ब कारोब जा स्वभाव प्रत्यक्ष होवे है लग गया ये छब्बीस नंबर का शीर्षक या पूरा हुआ बहुत लंबा चला अब आगे